अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हाँ मोहम्मद इमरान तो तुसा देखते पे मेरा यूट्यूब चैनल अपना वसे 105। दोस्तों क्या हाल है थोड़े खरखरियत है तबीयत से ठीक है दोस्तों। बारिश व्लॉग्स बने रखना मैं ते अल्हम्दुलिल्लाह सारे इलाके आज बारिश थी है तो खूब बारिश थी है। पूरी रात बारिश वसदी रही है तो बहुत ही अच्छी बारिश थी है अज। तो हुण भी थी खड़ी है, हुण सवेर का टाइम है तो डिटे वे थी खड़ी मेरे उत्ते कड़ियाँ ढानियाँ खड़ियाँ तो नज़र आनियाँ पिया सन। तो मैं आके व्लॉग्स मिस ना करूँ दोस्तां कोई मिस न करें पाया से चलो उन्होंने नाल गप शप कर गिनूँ मैं आके। तो सुनाओ दोस्तों थोड़े इलाके किमें है मौसम। साढ़े कोल तां चंगी चंगी टाइट किस्म की बारिश थी खड़ी है तो असां ही टाइम इंजॉय खड़े करें। जिन्होंने लोगों साढ़े चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो साढ़े चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो तो नाल बैल आइकन कोई ज़रूर दबे सो ताकि साड़ी आने वाली नवी वीडियो का नोटिफिकेशन थोड़े तक पहुँचता रहे।